टार्गेट करणं हे खूप चुकीचं पण आदिल आता काय परिस्थिती आहे म्हणजे आता या गोष्टीला जवळपास दोन आठवडे होऊन गेले आता काश्मीरमध्ये काय वातावरण आहे ती जी दहशत होती ती अर्थातच अशी काय लगेच एका दिवसात संपून जात नाही आता काश्मीरी लोकांची भावना काय आहे या सगळ्या सर अभि जो हालत आहे पे थोडा स्टेबल होई आहे लोगों में अभी भी वो कम है सब लोग मायूस होते हैं कि ये जो हुआ वो बहुत ही गंदा हुआ ये नहीं होना चाहिए था तो इस हिसाब से भी लोग धीरे धीरे आ रहे हैं लेकिन ये जो मातम है ये जो सदमा है उससे भी बाहर नहीं आ रहे हैं खासकर कश्मीरी लोग जो हैं वो हर एक जगह पे रो रहे हैं अभी भी घरों में पछता रहे हैं कि ऐसा कैसे हो गया कि अभी फ्लो अच्छा था लोग अच्छे से मिल रहे थे ये हालात से हम आ, मुश्किल से बाहर आए थे अभी एकदम पूरा अच्छा हो रहा था तो सडनली ये जो अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ ये नहीं होना चाहिए था तो अभी लोग लोग जो हैं वो बहुत पछता रहे हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए था तो सब लोग अभी यही कोशिश कर रहे हैं कि हमारे साथ वापस मिलजुल के हम साथ में इस चीज़ को जो है वो बढ़ावा ना दे उस चीज़ को रोके और लोगों के साथ अच्छे से रहें ताकि ये जो कश्मीर जो है वो फिर से जो कश्मीरत के लिए जाना जाता है मेहमान नवाजी के लिए जाना जाता है तो लोगों ने बहुत बहुत से वहाँ पर अभी सर प्रयास किए कि जैसे कि एक अगर डल्ले के किनारे पर एक फ्रूट बेचने वाला आदमी जो है वो उसकी जो दाढ़ी होती है वो तकरीबन 200, 300 के होते हैं लेकिन उन्होंने वहाँ पे एक बोर्ड लगा के फ्री भेजने की कोशिश की कि टूरिस्ट जो भी यहाँ पे गेस्ट हैं तो वैसे ही बहुत बहुत से सर हर गाँव में जो जिसका मतलब टूरिस्ट से कुछ लेना देना नहीं है लेकिन हर गाँव में जुलूस निकले हर गाँव में एक कंडोलेंस हुआ कि ये जो हुआ इसके साथ हमारा कोई संपद नहीं है इसके साथ ये नहीं होना चाहिए था सर यहाँ पर मंजूर जब वहाँ मुझे काश्मीर मतली आता स्थिति थोड़ी सुधर